ପୁଲିସର ସିଂହଭାଗ ରହୁଛି ଏଇ ଆଇନ ପ୍ରଚଳନ କରିବାରେ। ତେଣୁ ପୁଲିସର ପ୍ରସ୍ତୁତି ଆମେ ଜାନୁଆରୀ ମାସରୁ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲୁ ଏବଂ ବିଶେଷ କରି ଆମର ଜାନୁଆରୀ ଫାର୍ଷ୍ଟ ୱିକ୍ରେ ଯେତେବେଳେ DGIG କନଫରେନ୍ସ ଥିଲା ସେତେବେଳେ ତାର କିଛି ଦିନ ଆଗରୁ ଆଇନଟା ଡିସେମ୍ବର ମାସର ଲାଷ୍ଟ ୱିକ୍ରେ ଏହାର ପ୍ରେସିଡେନ୍ସିଆଲ ଆସେଣ୍ଟ ପାଇଥିଲା ଏବଂ ତାପରେ ଏ ଆଇନ ଉପରେ ଆଲୋଚନା ହୋଇଥିଲା ଏବଂ ରାଜ୍ୟକୁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେବା ପାଇଁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଆ ହୋଇଥିଲା। ତ ସେଇ ଦିନଠୁ ଆମେ ପ୍ରସ୍ତୁତି ଚଳେଇଥିଲୁ। ତା'ର ଏଇ ଆଇନକୁ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ କରିବାକୁ ହେଲେ ପ୍ରଥମେ ପ୍ରଶିକ୍ଷଣର ଆବଶ୍ୟକତା ରହିଛି। ଯେହେତୁ ବୈପ୍ଳବିକ ଏବଂ ବହୁତ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହେଉଛି ଆଇନରେ, ତା'ର କାର୍ଯ୍ୟାନ୍ୱୟନ ପାଇଁ ଆମର ପୁଲିସ ଅଫିସରମାନଙ୍କର, ବିଚାର ବିଭାଗର ଏବଂ ପ୍ରଶିକ୍ଷଣ ସମସ୍ତଙ୍କର ଟ୍ରେନିଂର ଆବଶ୍ୟକତା ରହୁଛି। ଏବଂ ତାକୁ ଦୃଷ୍ଟିରେ ରଖି ଆମେ ଜାନୁଆରୀ ମାସରୁ ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସମୁଦାୟ 140 ଟ୍ରେନିଂ କରିଛୁ। 6700 ଆମର ଯେଉଁମାନେ ଇନଭେଷ୍ଟିଗେଟିଂ ଅଫିସର ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ଆମେ ଟ୍ରେନିଂ ଦେଇସାରିଛୁ। ଆମମାନେ ନ୍ୟାସନାଲ୍ ଲ ୟୁନିଭର୍ସିଟି ସହିତ ଆମର କୋଲାବୋରେସନ୍ ହୋଇଛି ଏବଂ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଆମର ଟ୍ରେନିଂ ତାଙ୍କୁ ସିନିୟର ଅଫିସରମାନଙ୍କୁ ଦେବୁ। ଆମେ 100 ମାଷ୍ଟର ଟ୍ରେନର୍କୁ ଟ୍ରେନିଂ ଦେଇଛୁ ଏବଂ IG ଟ୍ରେନିଂ ହେଉଛନ୍ତି ତା ନୋଡାଲ୍ ଅଫିସର। ଏଇ ମାଷ୍ଟର ଟ୍ରେନର୍ମାନେ ବିଭିନ୍ନ ଜିଲ୍ଲାରେ ସେମାନେ ତାଙ୍କର ଅଫିସରମାନଙ୍କୁ ଟ୍ରେନିଂ ଦେଉଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଓଡ଼ିଶା ପୁଲିସର ସମସ୍ତ ଇନଭେଷ୍ଟିଗେଟିଂ ଅଫିସର ବର୍ତ୍ତମାନ ଟ୍ରେନିଂ ପାଇସାରିଛନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ଟ୍ରେନିଂ ଗୋଟିଏ ଏକ ନିରନ୍ତର ପ୍ରକ୍ରିୟା। ଏଇ ଯେଉଁ ଆଇନ କାର୍ଯ୍ୟାନ୍ୱୟନ ହେବ ତା ଉପରେ ଯେତେବେଳେ ଆଗକୁ ଯେତେ ସବୁ ଡାଉଟ୍ ଆସିବ ତା ପାଇଁ ଆମେ FAQ ତିଆରି କରିଛୁ, ଗୋଟେ ହେଲ୍ପ ଡେସ୍କ ତିଆରି କରିଛୁ। ତେଣୁ ଏଇ ଟ୍ରେନିଂଟା ଆମେ ନିରନ୍ତର ପ୍ରକ୍ରିୟା ହିସାବରେ ଚାଲୁ ରଖିବୁ। ଏବଂ ଏଇ ଟ୍ରେନିଂର ଗୋଟେ ବିଶେଷ ଦିଗ ହେଲା, ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଯେ ପୁଲିସର ବର୍ତ୍ତମାନ ସବୁ କାର୍ଯ୍ୟପ୍ରଣାଳୀ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ମାଧ୍ୟମରେ ହେଉଛି। କ୍ରାଇମ୍ କ୍ରିମିନାଲ୍ ନେଟୱାର୍କିଂ ସିଷ୍ଟମ ଯେଉଁ ଆମର ଅଛି, କ୍ରାଇମ୍ କ୍ରିମିନାଲ୍ ନେଟୱାର୍କ ସିଷ୍ଟମ CCTNS, ସେଇଥିରେ ଆମର ସବୁ FIR ପଞ୍ଜୀକରଣରୁ ଆରମ୍ଭ କରିକରି ପୁଲିସ ରିପୋର୍ଟ ଫାଇନାଲ୍ ଫର୍ମ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସେଠି ଆମେ କରୁ। ତେଣୁ CCTNSର ହ୍ୟାଣ୍ଡସ୍ ଅନ୍ ଟ୍ରେନିଂ ଆମକୁ ଆବଶ୍ୟକତା ପଡ଼ୁଛି। ଏବଂ ଆମର ଡାଇରେକ୍ଟର SCRB ଯିଏ ଅଛନ୍ତି, ସ୍ଟେଟ୍ କ୍ରାଇମ୍ ରେକର୍ଡ଼ ବ୍ୟୁରୋ, ଶ୍ରୀ ବିନୋଦ ମିଶ୍ର ସେ ଦାୟିତ୍ୱ ନେଇଥିଲେ। ଏବଂ ଆମର ସବୁ ଅଫିସରମାନଙ୍କୁ ଆମେ CCTNSରେ ଟ୍ରେନିଂ ଦେଇସାରିଛୁ। ଦ୍ୱିତୀୟ ଦିଗ ହେଲା ଯେ ଆମର ଯେଉଁ ବୈଷୟିକ ଆସ୍ପେକ୍ଟ ଯେଉଁ ରହୁଛି, ଟେକ୍ନିକାଲ୍ ଆସ୍ପେକ୍ଟ ରହୁଛି, ଏଇ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ମାଧ୍ୟମରେ ସମସ୍ତ ଯେହେତୁ କେସ୍ର ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍ ଆଉ ଇନଭେଷ୍ଟିଗେସନ୍ ହେଉଛି, ତାକୁ ଆଖି ଆଗରେ ରଖି ଆମର ନ୍ୟାସନାଲ୍ କ୍ରାଇମ୍ ରେକର୍ଡ଼ ବ୍ୟୁରୋ ବିଭିନ୍ନ ସମୟରେ ଆମକୁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ପେଚେସ୍ ପଠାଏ, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ସିଷ୍ଟମରେ ଆମେ ଅପଗ୍ରେଡ଼୍ କରୁ। ଏହିପରି ଭାବରେ ଆମକୁ 28 ପେଜ୍ ସେମାନେ ଦେଇଛନ୍ତି। ଲାଷ୍ଟ ପେଜ୍ଟା ଗତକାଲି ଆସିଛି। ତା ଆଗରୁ 27 ପେଜ୍ ଆମେ ଅଫ୍ଲାଇନ୍ ଆଉ ଅନଲାଇନ୍ ମୋଡ଼୍ରେ ସବୁ ଥାନାରେ ଆମେ ଅପଗ୍ରେଡ଼୍ କରିସାରିଛୁ। ଆମର ଯେଉଁ କୋର୍ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ସଫ୍ଟୱେର୍ ଅଛି, କୋର୍ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ସଫ୍ଟୱେର୍ CS 5.0, ସେଇଟାର ଅପଗ୍ରେଡ଼େସନ୍ ସବୁ ଥାନାରେ ହୋଇସାରିଛି। କାଲି ରାତି 10 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସବୁ ଥାନାର ଅପଗ୍ରେଡ଼େସନ୍ ଚାଲିଥିଲା ଏବଂ ରାତି 10:30 ବେଳକୁ ସମସ୍ତେ ତାକୁ ଆମକୁ ଓକେ ରିପୋର୍ଟ ଦେଲେ ଯେ ସିଷ୍ଟମଟା ଅପଗ୍ରେଡ଼େସନ୍ ହେଉଛି। ଆଜି ଏବେ ଆମେ ରିଭ୍ୟୁ କରୁଥିଲୁ ବି ବସିକରି ଯେ ସିଷ୍ଟମର କେମିତି ଫଙ୍କସନ୍ କରୁଛି। ସେଇଟା ଆମ ପାଇଁ ଗୋଟେ ବଡ଼ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ହେବ, କାହିଁକି ତା'ର ଟେକ୍ନିକାଲ୍ ଇସ୍ୟୁଜ୍ ରହୁଛି, ତାକୁ ଆମେ ଆଡ୍ରେସ୍ କରିବା ପାଇଁ ଆମର ଷ୍ଟେଟ୍ କ୍ରାଇମ୍ ରେକର୍ଡ଼ ବ୍ୟୁରୋ ଗୋଟେ ହେଲ୍ପ ଡେସ୍କ କରିଛୁ। ଯେଉଁଠି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତାକୁ ଆମେ କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ରିମୋଟ୍ ଆକ୍ସେସ୍ରେ ନେଇକରି ଆମେ ତା'ର ପରିବର୍ତ୍ତନ କରୁଛୁ। ତେଣୁ ସେଇଟା ଗୋଟେ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ରହିବ ଆମ ପାଇଁ CCTNSଟା। ଏବଂ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଯାହା ବି ସେଠି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଉଛି ତା ପାଇଁ ଆମର ଟିମ୍ ପ୍ରସ୍ତୁତ ଅଛନ୍ତି, ତାକୁ ସେମାନେ ଆଡ୍ରେସ୍ କରିବେ। ଆପଣମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଯେ ନାଗରିକ ସୁରକ୍ଷା ସଂହିତାର ଗୋଟେ ଧାରାରେ ସବୁ ଯେତେ ସବୁ ଅପରାଧ ହେଉଛି ସେ ଅପରାଧର କ୍ରାଇମ୍ ଯେତେ ସର୍ଚ୍ଚ ସିଜର୍ ହେଉଛି ତା'ର ଭିଡ଼ିଓଗ୍ରାଫି ଅଡ଼ିଓ ଭିଜୁଆଲ୍ ମିନ୍ସରେ ତା'ର ରେକର୍ଡ଼ିଂର ବ୍ୟବସ୍ଥା ଅଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ତାକୁ ଟ୍ରାନ୍ସପରେଣ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ, ପୁଲିସର ଇନଭେଷ୍ଟିଗେସନ୍କୁ ସ୍ୱଚ୍ଛ ଏବଂ ନିର୍ମଳ କରିବା ପାଇଁ ସେ ବ୍ୟବସ୍ଥା ରଖାହୋଇଛି। ଏବଂ ସେହି ହିସାବରେ ଗୋଟେ ଇ ସାକ୍ଷ୍ୟ ଆପ୍ ଆମର ନ୍ୟାସନାଲ୍ କ୍ରାଇମ୍ ରେକର୍ଡ଼ ବ୍ୟୁରୋ ସେମାନେ ଡେଭଲପ୍ କରିଛନ୍ତି, ଯେଉଁଟା ବର୍ତ୍ତମାନ ଟେଷ୍ଟିଂ ଫେଜ୍ରେ ଅଛି। କାଲି ତା'ର ଟେଷ୍ଟିଂ ସକ୍ସେସଫୁଲ୍ ହେଲା ଏବଂ ସେଇଥିରେ ଆମେ ସବୁ ଇନଭେଷ୍ଟିଗେଟିଂ ଅଫିସରକୁ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରି କରିବୁ। ତ ସେମାନେ ତାଙ୍କର ଯେତେବେଳେ କ୍ରାଇମ୍ ସିନ୍କୁ ଯାଉଛନ୍ତି ତା'ର ଯେତେବେଳେ ସର୍ଚ୍ଚ ସିଜର୍ ପାଇଁ ଯାଉଛନ୍ତି ତା'ର ଭିଡ଼ିଓଗ୍ରାଫି ସେମାନେ କରିବେ। ଏଇ ଯେଉଁ
तार जो एडमिनिस्ट्रेटिव आउ लीगल आस्पेक्ट को जदि आम आसवा यही आईन प्रावधान पर नोटिफिकेशन आवश्यकता रही नोटिफिकेशन आम सब इश्यू कर सारी एवं तार क्रियान्वयन कतोटी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर आवश्यकता रही जहाँ को सरल भाव में आम ऑफिसर मान को बुझे देवु यहीटा को ये धारा एवं से हिसाब से 17 एसओपी आम क्राइम ब्रांच प्रस्तुत करी आमर एडिशनल डीजी क्राइम ब्रांच और आईजी क्राइम ब्रांच से मैंने तापर तर कार्य जारी रखिंट अलरेडी बहुत एसओपी इश्यू हो गला बर्तमान जो एसओपी आम इश्यू कर सीसीटीवी फंक्शन हो एवं थाना रे जो सुविधा असुविधा को आम आखि आगे रखिकी आवश्यक हुए परिवर्तन करिवो काहेकि वर्तमान जो आम एसओपी इश्यू करूँ आईन प्रावधान करते तार इम्प्लीमेंटेसन कला बेलू आम बहुत जिनस आमको शिखा को पड़ो बहुत एक्सपीरियंस लर्न करूँ आम तेणु तापाई आम टीम प्रस्तुत अच्छा से दिगरे आम सारी फोरेंसिक साइंस रो अपग्रेडेशन आम डायरेक्टर फोरेंसिक स्टेट फोरेंसिक लैबोरेटरी अच्छा श्री राजेश कुमार से आमर नुआ आईन रे फोरेंसिक नुआ आईनटा विशेषकर साइंस आउ टेक्नोलोजी उपरे बहुत गुरुत्व देपाई 5 वर्ष प्रावधान रखाही आईन रे जो 5 वर्ष भितर सरकार नोटिफाए करेंगे सब क्राइम सीन को विजिट करेंगे जोटा 7 वर्ष ऊर्ध अपराध हो साइंटिफिक जो फोरेंसिक एक्सपर्ट एवं आमर प्रस्तुत हो प्राय वर्षे आमर फोरेंसिक सर्विसेस रो पुलिस रो फोरेंसिक सर्विसेस रो अपग्रेडेशन गोटे विधिवत योजना होती है से हिसाब से आम अपग्रेडेशन चालू रही आगामी दिन में सेटा को आम कार्यकारी कर जो नुआ आईन है आपण मैंने जानते नागरिक एवं न्याय ये दुईटा उपर पर्यवेसित नागरिक प्रथम न्याय प्रथम यहीटा हूँ आईन लक्ष्य तेणु नागरिक मानू न्याय देवा ये आईन मूल लक्ष्य एवं त्वरित न्याय प्रक्रिया यार मूल मंत्र एवं लोक जमी हैरान न होबे एफआईआर दर्ज करने आमर आगर विभिन्न थाना रु थाना बुलूले जापार ना घटनाटा कौटी घटी तेणु थाना रु थाना जो बुलूल ताबना से मैंने जेकोसी थाना को जाकि एफआईआर रेजिस्ट्री करेंगे से 0 FIR प्रावधान रही द्वितीय आमर EFIR प्रावधान अच्छे EFIR प्रावधान हिसाब से मैंने जेकोसी इलेक्ट्रोनिक कम्युनिकेशन मध्यम थाना एफआईआर दे पारे किंतु 3 दिन भितर आसिकी से जो रिपोर्टा को दस्तखत करने को पड़ो आउ 3 दिन भर से न आसबे तो EFIR दर्ज हो पारना यही आईन रि मूलभित्ति देखिए जे आगर जो इंडियन पेनाल कोड थिला जिते अपराध जो ऑफेंस रो जो चैप्टराइजेशन थिला से प्रथम ऑफेंस अगेंस्ट स्टेट थिला प्रथम एथर किंतु माने राज्य स्टेट रो प्राधान्य थिला एथर किंतु व्यक्ति प्राधान्य हो जाए तेणु चैप्टराइजेशन प्रथम चैप्टर हूँ महिला और शिशु विरुद्ध रहता अपराध तेणु आपण मैंने बुझिपे जे ब्रिटिश युगर शासन रे स्टेट को गुरुत्व देते वर्तमान व्यक्ति को गुरुत्व दिखाई तेणु आमर अपराध आरंभ हो महिला और शिशु मान विरुद्ध रोत अपराध तापर व्यक्ति विरुद्ध रोत अपराध एवं से हिसाब से अन्न्य अपराध हो चली तार प्रावधान अच्छे एवं वर्तमान आप देखिए जे वर्तमान भारतीय न्याय संहित 358 धारा अच्छी आगर इंडियन पेनाल कोड 511 धारा थिला ये जो 358 धारा है जे बहुत धारा थिला जोटा कि गोटे धारा रो अंश विशेष ताको सेपरेट धारा करिथिले ताको बर्तन ताको मिसे दिया है तेणु जो एग्रावेटेड मेन्सीआर कन्सेप्ट जो अलग अलग सेक्शन करिथिले तेराको वर्तमान सब मिसे कि गोटे सेक्शन रे ताको करा है सो दैट से सेक्शन से पनिशेबल हबो एवं बहुत जगह रे पेनाल सेक्शन पे अलग धारा थिला जोटा कि वर्तमान मूल धारा गोटे सब क्लज हिसाब से रखा जाए एवं ए जो भारतीय न्याय संहित रे समुदाय 21 नुआ अपराध को जोड़ा है अपराधर संज्ञा परिवर्तन है अपराधर व्यापकता परिवर्तन है एवं विशेषकर आपण देखिए जो सन्त्रासवाद टेररिज्म जो आगर किसी डेफिनेसन नाला तार
डेफिनेशन दिखाई अपराध हिसाब से गणा हो संगठित अपराध पर प्रोविजन रखाही भिड़ हिंसा बा मम लिंचिंग प्रोविजन रखाही स्नैचिंग आगर कौन से प्रावधान नाला लोक चोरी केस कर स्नैचिंग को अल्प दंड था जो बर्तमान लुट हो लुट पर गोटे अलग प्रोविजन कराई ये जो आमर पुलिस रो जो तदंत प्रणाली भितर अनेक परिवर्तन कराई विशेषकर आपन को जमी कहली जो कौन सर्च सीजर करेंगे तार भिडियोग्राफी करने को पड़ो ऑडियो भिजुअल रेकर्डिंग तार करने को पड़ो एवं जो जे सात वर्ष ऊर्ध अपराध में सात वर्ष साइंटिफिक एक्सपर्ट आमर टेक् फोरेंसिक एक्सपर्ट जाकि विजिट करेंगे क्राइम सीन विजिट करेंगे जोटा इमीडिएट प्रोविजन रखाई पांच वर्ष भितर से पड़ो या व्यतीत आगर पुलिस जो रिमांड आणुले जे जेकोसी व्यक्ति को गिरफ करके प्रथम पंद्रह दिन भितर रिमांड आणवाक पड़ूगा से ही अवधि को बढ़ई दिखाई चालीस दिन एवं षाठी दिन भितर से आनीपर अपराध को देखिक एफआईआर जो पुलिस तदंत सार समयटा को भी षाठी दिन एवं नबे दिन भितर सीमित रखाई अपराधर दंड को देखिक न्यायिक प्रक्रिया व्यवस्था भितर भी केते दिन रे ट्रायल सर ताकि भी प्रोविजन रखाई आमर भारतीय साक्ष्य अधिनियम रे डिजिटल एविडेंस गोटे प्राइमरी एविडेंस हिसाब नि तार डेफिनेशन कराई ताऊपर गुरुत्व दिखाई तेणु विशेषकर वैषयिक ज्ञानकौशल को आमर विचार व्यवस्था भितर आमर न्यायिक विधि व्यवस्था भितर आनी आमर न्यायिक विधि व्यवस्था को जमीती विश्वर एक उन्नत न्यायिक विधि व्यवस्था करने आईन प्रावधान रही आईन को प्रचलन करने को आग को बहुत चैलेंज अच्छे वर्तमान आम को आम सब बेले नजर रखीचु एवं जिते जहाँ जो प्रकार आम चैलेंज आसो जो सुविधा असुविधा हो तापर आम आम अफिस को ट्रेनिंग देवु एवं ओडिशा पुलिस प्रस्तुत अच्छे आईन को क्रियान्वयन करतीत आज लोकंर अवगति आम सब स्थान स्तर में जड़ दीचु से मैंने विभिन्न प्रकार मीटिंग करेंगे कैंपेन करेंगे या व्यतीत सरकार स्तर में विभिन्न प्रकार शिक्षानुष्ठान विभिन्न प्रकार पब्लिसिटी मध्यम लोक को यही आईन उपर अवगत कराइबे शुणु प्रथम कथा हूँ ये आईन में जो व्यापक विप्लविक परिवर्तन रही गोटे सीमित समय भितर ये सब कुछ व्याख्या करहब ना तेणु ताको व्याख्या करने बहुत समय दरकार बहुत प्रावधान होती तेणु मुझक संक्षिप्त कहीदेली समय पाइले या उपरे आम पुणी अधिक आलोचना कर आमर आई जी ट्रेनिंग सैनी से ट्रेनिंग देखते से नोडल ऑफिसर ट्रेनिंग आमर जो नुआ ट्रेनिंग ऑफिसर मैंने वर्तमान जॉइन करें जितने जानूँ जो तीन टा नियम लागू हम तेणु जनवरी मसर आम ट्रेनिंग सिलेबस रिवाइज कर देचु तो जिते ऑफिसर वर्तमान ट्रेनिंग नौते से आईपीएससी सीआरपीएस और एविडेंस एक्ट ट्रेनिंग नौ ना जो मैंने बेसिक ट्रेनिंग करडेमी मानक ट्रेनिंग इनट्यूट्रे आम ये तीनो बीएनएस बीएनएसएस और बीएसएस शिक्षा दूचु